अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे सबसे पहले। और आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, वेलकम टू बॉर्न फॉर टेक के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ MI LED TV 4C Pro का अनबॉक्सिंग। ये टीवी की अनबॉक्सिंग हम लोग अभी करेंगे आज और देखेंगे इसमें हमें किस तरह से ये टीवी मिलता है दोस्तों। तो बिना टाइम गवाए इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमें मिलता है ये पूरा MI LED TV 4C का बॉक्स। इसे ओपन करके देखेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी पैकिंग दी गई है इसकी। और इसे ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले मिलता है रिमोट। आप देख सकते हैं ये रिमोट हमें मिलता है जो कि एक स्मार्ट रिमोट है, गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट भी है। तो इसे रखेंगे साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर ये हमें मिलता है 2 स्टैंड जो कि प्लास्टिक का है। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है इसकी। और पैकिंग इसकी काफ़ी सेफ की गई, काफ़ी अच्छी की गई है। और हमें ये मिलता है टीवी जो इस तरह से काफ़ी बढ़िया पैकिंग में दिया गया है। ये है दोस्तों MI का LED TV 4C Pro। इसके ऊपर भी प्लास्टिक रैपिंग है दी गई है। और बॉक्स में हमें ये यूज़र मैनुअल भी मिलता है जिसे निकाल के देखेंगे। और ये देख सकते हैं आप दोस्तों, ये यूज़र मैनुअल दिया गया है, छोटा सा यूज़र गाइड जिसकी मदद से आप सेटअप भी कर सकते हैं टीवी और देख सकते हैं बाकी चीज़ों को। और इसके अंदर हमें 4 स्क्रू भी मिलते हैं, देख सकते हैं आप दोस्तों 4 स्क्रू मिलते हैं। वो स्टैंड लगाने के लिए, नीचे की तरफ स्टैंड लगाने के लिए स्क्रू भी दिया गया है। तो ये पूरा रैपर मिलता है हमें, इसे बाहर निकालेंगे, आप देख सकते हैं। और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत ही प्रीमियम लग रहा है दोस्तों। ये टीवी बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। ये टीवी बहुत ही प्रीमियम लग रहा है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये स्टार रेटिंग दी गई है, पूरा अच्छा क्रोमियम फिनिश दिया गया और नीचे MI की ब्रांडिंग भी है। चलिए इसे टर्न करके देखते हैं पीछे की तरफ हमें कैसा पोर्ट मिलता है। तो काफ़ी स्लिम है दोस्तों, अब काफ़ी लाइट वेट भी है। सेफ्टी के लिए हम 2 लोग इसे पकड़ रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पे प्लग दिया गया और यहीं पे टेप लगा के प्लग दिया गया हमें ताकि ये कहीं गिरे नहीं। तो ये पावर प्लग है, आप आराम से इसे कनेक्ट कर सकते हैं। 2 पिन वाला पावर प्लग है, आप अपने पावर में कनेक्ट कर सकते हैं। और पीछे की तरफ आपको देख सकते हैं MI की ब्रांडिंग है और सारी पोर्ट्स मिलते हैं हमें। यहाँ देख सकते हैं आप, सारे पोर्ट मिलते हैं। HDMI के 3 पोर्ट मिलते हैं, 2 USB के भी पोर्ट मिलते हैं और AV आउटपुट का भी पोर्ट मिलता है दोस्तों। तो किसी भी तरह की पोर्ट की कमी नहीं है। और RJ45 का भी पोर्ट इसमें हमें मिलता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है। तो काफ़ी लाइट वेट है। तो चलिए अब इसके रिमोट को हम लोग ऑन कर सेटअप कर रहे हैं। यहाँ पे रिमोट आप देख सकते हैं, इसमें आप देख सकते हैं गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट है। तो चलिए इसे सेटअप करके देखते हैं दोस्तों। और ये स्टैंड है, तो ये स्टैंड को आपको इस तरह से लगाना है। तो चलिए इसे भी लगा करके देखते हैं। तो कुछ इस तरह से स्टैंड लग जाता है, फटाफट लगा दिया हमने। और देखिए आप, इस तरह से टीवी आराम से खड़ा हो जाता है। और वहाँ पे आप वॉल माउंट भी देख सकते हैं, 4 वॉल माउंट भी दिया गया है। आराम से आप अपने वॉल में भी लगा सकते हैं। तो चलिए इसे कनेक्ट करके देखते हैं पावर में। तो हमने इसे पावर में कनेक्ट कर दिया है और ये ऑन हो चुका है दोस्तों। आपको पावर बटन दबाना पड़ेगा जिससे ऑन होता है ये फर्स्ट टाइम। तो ये आप नीचे देख सकते हैं LED लाइटिंग भी आएगी। और इसमें जो रिमोट मिलता है इसमें बैटरी नहीं मिलती है दोस्तों, बैटरी आपको खुद से लगाना पड़ेगा। ये बैटरी खुद की लगानी पड़ेगी, MI TV बैटरी नहीं देते। और इस तरह से ऑन हो गया। नीचे LED लाइटिंग भी जल रही है रेड कलर की, MI का लोगो आ रहा है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए गूगल एंड्रॉयड का लोगो भी आने लग गया। तो ये टीवी ओवरऑल काफ़ी अच्छी टीवी निकल के आती है। और इस प्राइस रेंज में, बजट कैटेगरी में आपको गूगल का एंड्रॉयड टीवी देखने को मिल रहा है। एक एंड्रॉयड टीवी देखने को मिल रहा है 15,000 रुपये की कीमत में। तो ये बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों।
तो ये MI की तरफ से एक अच्छा टीवी निकाला गया है। बहुत ही बेहतरीन टीवी नहीं बोलूँगा, लेकिन एक बजट कैटेगरी का टीवी में ये काफ़ी अच्छा है। एंड्रॉयड का लोगो आप देख सकते हैं। और फर्दर सेटअप करेंगे इसे हमें सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, हमें रिमोट सेटअप करने का ऑप्शन मिल रहा है। बैटरी, इंसर्ट द बैटरी, जैसे मैंने आपको बताया बैटरी नहीं मिलते हैं, खुद से बैटरी लगाना पड़ता है। और ये देखिए 2 बटन दबाने के लिए बोल रहे हैं, तो चलिए इसे प्रेस करते हैं। दोनों लेफ्ट बटन और राइट बटन को प्रेस करके रखना है आपको, और एक बीप की साउंड आएगी तो रिमोट कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से दबाना है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल से रिमोट अब कनेक्ट हो गया, रिमोट पेयर्ड। चलिए अभी नेक्स्ट रीजन सेलेक्ट करेंगे और सारे सेटअप करेंगे। तो चलिए फटाफट से सब सेलेक्ट करके सेटअप करते हैं। और ये टैबलेट और पीसी कनेक्ट करने का भी ऑप्शन आ रहा है, तो इसे फिलहाल के लिए हम नो कर देते हैं। आप चाहे तो यस भी कर सकते हैं। अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं वाईफाई नेटवर्क को कनेक्ट करेंगे, तो जो भी अवेलेबल वाईफाई नेटवर्क है, आपको ये पूरा कीबोर्ड का लेआउट है और इससे इसका यूज़ करके आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसमें पासवर्ड डाल देते हैं और फॉरवर्ड करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कनेक्ट हो रहा है वाईफाई। स्टार्टिंग के टाइम पे थोड़ा सा स्लो चल सकता है टीवी, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, बाद में फास्ट चलेगा, क्योंकि इसमें 1 GB की रैम है, जो कि काफ़ी है स्पीड चलाने के लिए। और 1 GB की रैम है, 8 GB की इंटरनल स्टोरेज भी मिलती है। तो ये देखिए दोस्तों, अप्लाइंग अपडेट्स, और ये सभी तरह के फीचर्स इसमें मिलते हैं, देख सकते हैं आप। और ऑप्शन दे रहे हैं, आप इसे सिलेक्ट करें और फॉरवर्ड करें। तो कुछ इस तरह से सेटअप करेंगे पूरा। अभी देखते हैं आगे सेटअप करके दोस्तों। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग से सेटअप कर सकते हैं, और सभी कुछ ओके कर दें, और आप लोकेशन सर्विसेज को भी ओके कर सकते हैं। और इस तरह से पूरा सेटअप करेंगे। और टीवी का नाम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल मैं चूज कर दे रहा हूँ यही MI TV। और इस तरह से ये ऑप्शन आ रहा है गूगल प्ले का, और आप इसे स्किप भी कर सकते हैं चाहे तो। आप अपने अकॉर्डिंग इसे पूरी तरह से सेटअप कर सकते हैं दोस्तों। मैं आपको बस सेटअप करके एक डेमो दिखा रहा हूँ। तो इस तरह से सेटअप रहता है। वेलकम टू एंड्रॉयड टीवी ऑप्शन आपको मिल रहा है, और तमाम तरह के ऑप्शन इसमें मिलते हैं हमें। आप अपने हिसाब से इसे सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं गूगल असिस्टेंट का भी सपोर्ट है, तो आप इसे बिल्कुल भी अपने वॉइस से कमांड दे करके कुछ भी सर्च कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे भी एक अच्छी बात है, और सारे फीचर्स मिलते हैं। आप बिल्कुल से अपने अकॉर्डिंग इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो ये MI TV का बटन है। MI बटन एक्सेस कर दिया गया है। जो लेफ्ट साइड में है वो पैच वॉल का ऑप्शन है, और राइट साइड में जो है वो एंड्रॉयड टीवी का ऑप्शन है। तो इसमें दोनों चीज़ों का सपोर्ट मिल रहा है, पैच वॉल का भी, और राइट साइड में हमें एंड्रॉयड टीवी का भी सपोर्ट मिल रहा है। आप देख सकते हैं रिमोट में दिया गया है। तो आप दोनों चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं। पैच वॉल में काफ़ी अच्छे कंटेंट्स मिलते हैं, और आपको एंड्रॉयड टीवी का भी सपोर्ट मिल रहा है। तो उसमें भी आप हर तरह से गूगल के जितने भी सपोर्टेड एप्लीकेशन है सभी इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। और ये पिछले वाले MI LED TV 4A से काफ़ी बेहतर है दोस्तों। तो कंपेयर करें पिछले वाले टीवी से, तो काफ़ी अच्छा दिया गया सपोर्ट इसमें। आप देख सकते हैं बिल्कुल से YouTube आराम से चल रहा है दोस्तों। तो वीडियो देखेंगे हम लोग चला करके, एक कुछ इस तरह से YouTube ओपन हो रहा है और पूरा लेआउट आ चुका है। तो चलिए एक वीडियो प्ले करके देखेंगे, सर्च करते हैं। तो सबसे पहले एक वीडियो निकल के आई है, आप देख सकते हैं इस तरह से, और देख सकते हैं आप। तो स्टार्टिंग के टाइम में मैंने आपको बोला थोड़ा स्लो हो सकता है, लेकिन ये अच्छा है, आप देख सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से पूरा आ रहा है। कैसा लगा आपको बैंगलोर आके इतने दिनों के बाद? जैसा सर बोलते हैं, सर का एक दूसरा घर बैंगलोर ही है, तो काफी दिनों के बाद सर को बैंगलोर आकर के कैसा लगा सर, बताइए। जी सौरभ, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो के अंदर, और बहुत बहुत धन्यवाद आप जो इस वीडियो को देख रहे हैं। और मेरा जो है वो सेकंड होम में बोलता हूँ बैंगलोर, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो अपनी जिंदगी का काफी बड़ा टाइम जो है निकाला है, 5 साल, अगर मेरे होम टाउन के बाद में अगर मैं कहीं बात करता हूँ तो जी हाँ, बैंगलोर से काफी जुड़ाव रहता है, और हर साल में कुछ ना कुछ बार आना होता है। इस बार 1 साल के बाद में 2 बार आ गया, और तीसरी बार भी आऊंगा शायद, ऐसा उम्मीद है। तो बैंगलोर में आना अच्छा लगा है।
और जैसे ही बैंगलोर के एयरपोर्ट पे लैंड करते हैं वो बोलता है कि आउटसाइड टेम्परेचर इज 22, तो सुनकर जो है मजा आ जाता है। यही तो अब इसमें हम म्यूज़िक प्ले करके देखेंगे, एक बार इसकी साउंड क्वालिटी चेक करते हैं, आपको सुनाते हैं स्पीकर किस तरह से बजता है। तो ये हम लोगों ने NCS का एक साउंड लगा दिया है और इसे प्ले करके देखेंगे म्यूज़िक किस तरह से बजता है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमें मिलता है MI LED TV 4C Pro। तो उम्मीद करता हूं कि मैंने आपको सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताई हैं। फिर भी अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप बिल्कुल से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, और वीडियो कैसी लगी आप ये भी बता सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इसी तरह से आपके लिए नए नए वीडियोज़ लाता रहूँगा और आपको अपडेट करता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।